ये पीसी गर्म बहुत होता है, इसलिए इसमें लिक्विड कूलर लगाना। बोले तो कंप्यूटर का एसी। इस पीसी का कॉन्फ़िगरेशन है Ryzen 5 5600G, 16GB रैम और हाँ 3060 ग्राफिक्स कार्ड भी है और एक 16GB और ऐड करेंगे हम। तो इसमें हम ये लिक्विड कूलर यूज कर रहे हैं क्योंकि इतना ही स्पेस है इसमें। पहले तो पुराना वाला फैन हटा के पेस्टिंग सूख गया था तो पेस्टिंग भी कर दिया और नया लिक्विड कूलर को बढ़िया से ऐड कर दिया और एक 16GB रैम ऐड कर दी, मतलब रैम 32GB का हो गया इसमें। लिक्विड कूलर भले ही सिंक करने वाला ऑप्शन है ARGB के साथ, लेकिन कैबिनेट में ARGB नहीं दिया है, इसलिए सब अपना कलर में जल रहा है। बोले तो पावरफुल पीसी को और पावरफुल बना के मजा आ गया। चलो भैया, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ठोक देना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। खत्म।